नमस्कार, तन्मन.org के चैनल तन्मन वीडियोस में मैं पारायणी नाड़ी वैद्य कंचन शर्मा आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में मैं बताने जा रही हूँ यदि कान में तरह तरह की आवाज़ें सुनाई देती हैं जिससे कि आयुर्वेद में कर्णनाद या फिर कर्णक्षेद कहा जाता है और आधुनिक भाषा में जिसे टिनिटस कहा जाता है, इसके क्या कारण है, इसके क्या लक्षण हैं और अगर ये समस्या हो तो इसका इलाज आयुर्वेद में क्या बताया गया है। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और चलिए जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं कानों में तरह तरह की ध्वनि सुनने के क्या कारण और क्या लक्षण हो सकते हैं। ओस में अधिक रहने से, पानी में अधिक देर तक खेलने से, कानों को खुजलाने से और व्यर्थ के तीखे शस्त्रों का प्रयोग कानों में करने से वात पित्त कफ दोष प्रकोपित हो जाते हैं। आयुर्वेद में इन सब कारणों से होने वाले 28 प्रकार के कर्ण रोगों का वर्णन मिलता है। जब प्रकोपित वायु कर्ण के स्रोतों में प्रवेश कर जाती है तो नगाड़ा और शंख जैसी ध्वनियां कानों में निरंतर सुनाई देती है। इसे आयुर्वेद में कर्णनाद कहते हैं। जब प्रकोपित वायु दोष पित्त और कफ से युक्त होकर कर्ण के स्रोतों में प्रवेश करता है तो कानों में फटे हुए बांस में जब वायु प्रवेश कर जाती है तो जो ध्वनि उत्पन्न होती है उसके छिद्रों से वैसी ही ध्वनि कानों में सुनाई देती है। इसे आयुर्वेद में कर्णक्षेद नामक रोग कहा गया है। तो ये दो रोग कर्णनाद और कर्णक्षेद ऐसे हैं जिसमें कानों में ध्वनि सुनने की समस्याएं दिखाई देती हैं। तो चलिए अब जानते हैं आयुर्वेद में इस समस्या का क्या इलाज है। सबसे पहले है कर्णपूर्ण विधि। जिस भी रोगी को समस्या है उस रोगी को एक करवट सुला दें, उसके कान में हल्की भाप दें, थोड़ी सी मालिश करें, फिर घी या तेल को थोड़ा सा गर्म करके उसके कान में पूरा डाल दें। कर्णपूर्ण विधि के लिए जो भी औषधियाँ प्रयोग की जाती हैं वो ये हैं: हिंगवादी तेल, बिल्व तेल, अपमार्ग तेल, हिंगवादी क्षार तेल और दीपिका तेल। इनमें से किसी भी एक तेल का इस्तेमाल कर्णपूर्ण विधि में किया जा सकता है। दूसरा है कर्ण प्रक्षालन, यानी हरड़, आंवला, लोध्र, तिंदुक और मंजिष्ठा इन सब औषधियों का काढ़ा बनाकर कानों को निरंतर धोएं। इससे जो भी कीटाणु पनप रहे हैं वो सब खत्म हो जाएंगे और जो भी प्रकोपित हुए दोष हैं वो सब शांत हो जाएंगे। तीसरा है कर्ण धूपन, यानी औषधियाँ जैसे गुग्गल, नीम और खदीर, इन सब औषधियों का धुआं रोज़ाना कानों में दें। चौथा है नस्यकर्म, यानी नाक में रोज़ाना 2-2 बूंदें तेल की डालें, क्योंकि नाक ही एक ऐसा द्वार है जिससे औषधियाँ सीधा जाके हमारे सिर, आँख, नाक, कान और मुंह में असर करती हैं और जल्दी से जल्दी इसका प्रभाव देखने को मिलता है। इसीलिए नस्यकर्म में औषधियों का प्रयोग जैसे तेल, जैसे अणु तेल और क्षीरबला तेल का प्रयोग काफ़ी लाभदायक रहता है। पांचवा है खाने में गेहूँ, पुराने चावल, पुराना घी, परवल, सहीजन, बैंगन, करेला और रसायन औषधियाँ जैसे च्यवनप्राश, ब्रह्मप्राश, आमलकी, हरितकी इत्यादि का प्रयोग करें। रोज़ाना सिर, कान, हाथ और पैर की मालिश करें, कम बोलें। इन सब का प्रयोग करने से और ये सब दिनचर्या फॉलो करने से जो भी कानों में आवाज़ सुनने की समस्या है उससे जल्दी से जल्दी राहत मिलेगी। तो ये थे कानों में आवाज़ सुनने की समस्या के कारण, लक्षण और उनका इलाज। यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा। यथासंभव मैं प्रयास करूंगी आपके हर प्रश्न का जवाब देने का। और यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगले वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ। धन्यवाद।